हेलो गाइस। गाइस आज मैं अपने दोस्त के साथ करने जा रहा हूँ ओनली MP5 चैलेंज। तो लेट्स गेट स्टार्टेड। गाइस आज मैं MP5 चैलेंज करने जा रहा हूँ, जैसे मैंने आपको बताया था। गाइस आज मैं आपको एक ग्लिच भी दिखाऊंगा जो आप एक ही गन से दोनों लोगों को मिल सकती है। गाइस आपके स्क्रीन में MP5 दिखाई नहीं चाहिए चेंज करने के लिए, तो दोनों की स्क्रीन में दोनों को एक साथ दोनों को पिकअप करनी है। तो एक, अरे यार MP शील्ड आ गई, 1 2 3 गाइस देख सकते हैं उनमें भी आ गई। तो लेट्स स्टार्ट द चैलेंज। गाइस पहला तो किल मेरा ही हुआ है। वाओ, ओ नो नो नो, बच गया। स्पॉन कहाँ रखे हैं ये? आवाज तो आ रही है। गाइस वॉल्यूम बढ़ा लेते हैं, आवाज नहीं आ रही थी। ओ ऊपर, ओ ना, पे गन नहीं उठाओ, गन उठाओ। वहाँ पे हेल्थ पैक उठा के ले जाओ। ओ वहाँ, ओ यस, नो नो नो, गिरता अभी मैं। इनसे बच के रहना पड़ता है गाइस। अभी तो ये खराब खेलने के लिए नहीं चल रहा, वरना वाले जान ले लेंगे। गैस मत मार दे मेरे पे। ओ यार एक क्या लोमड़ी की शक्ल लेके आए हैं ऊपर से और मुझे मारे भी जा रहे हैं। अब तो बदला लेके मारूंगा, रुकी जो आप। तो मैं हर एक गन से मारूंगा। वैसे आते ही MP5 मिल गई, जिस गन का चैलेंज है वही गन मिले जा रहे हैं। ओ RPG इंसान, आए मरे। ओ भाई मारो मुझे, मारो। क्या खा के आए हैं? मुझे भी मरवा रहे हैं। मैं इनको शॉटगन से मारूंगा, तब से दिमाग खराब कर रहे हैं। ये उठा लिया हमने पंप एक्शन, जो पंप मार के ये करती है। ओबे कितनी कम अच्छी बची। ओ बच गया मैं। अभी RPG मारते मेरे थोपड़ा तोड़ देते। तो गाइस आपका वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक करें, शेयर करें एंड सब्सक्राइब करें गेमिंग वर्ल्ड को। ओ नो, डबल। ओ भाई अबे एक गोली भी नहीं लगी मुझे। ओ भाई मेरी 1 HP थी, पिस्टल से मार देते। मैं तो ये चला भी नहीं पा रहा, पता नहीं क्यों। ओ ग्रेनेड बच गया। चलो यहाँ पे नेट पीछे हैं, आएंगे तो मैं तुमको उड़ाऊंगा नहीं। मैं गिर गया, मैं पाताल लोक में गया, मैं पाताल से भी आगे गया। मुझे मरना पड़ेगा। अबे यार फ्री का किल ले लेते हैं। ये क्या है भाई? एक तो मैं पता नहीं क्यों मर गया, मेरा गलत टाइम पे गया और मैंने ध्यान भी नहीं दिया बूस्ट कैसा है। इनको RPG से इनकी वेपन से इनको ही मारूंगा। पहले स्प्लैश इससे मैं स्प्लैश के बोलता हूं। ऐसा फ्री फायर खेल के बाद फ्री फायर में तो स्प्लैश चाहिए, तो इसको RPG से उड़ाते हैं। ओहो, ओ नो, मैं भूल गया क्या। ओ नो, नो गैस लेके बैठे हैं। ओ कुत्ता भाग गया। कैसे मारूं यार? चलो ओके गाइस, वीडियो तो गाइस क्या बोलते हैं, क्या बोलते हैं, सॉरी। तो गाइस वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें एंड सी यू लेटर, बाय बाय।